हेलो नमस्कार प्रणाम दोस्तों। सर्दियाँ जा रही हैं दोस्तों, तो शीत गर्म का मौसम शुरू हो गया है दोस्तों। तो देखिए ये मुल्तानी कंपनी का कूका सिरप है। ये सर्दी जुकाम खांसी में बहुत ही असरकारक दवा है दोस्तों। इसका उपयोग दिन में 3 बार सुबह दोपहर रात 2-2 ढक्कन गर्म पानी के साथ लीजिए। सर्दी खांसी नजला में बहुत ही ज़्यादा आराम देता है दोस्तों। जिसको कफ जकड़ा हो, जिसका नजला जाम हो गया हो, उसके लिए बहुत ही अच्छी दवा है दोस्तों। इसका उपयोग आप रेगुलर कर सकते हैं।